हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब लोग। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने कूल इंजीनियर यूट्यूब चैनल के अंदर। तो गाइज, आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके आए हैं। जैसा आप देख रहे हो, गर्मियाँ बढ़ती जा रही हैं और बढ़ती गर्मी को देखते हुए हम आपके लिए लेके आए हैं एक एसी जो कि बहुत पावरफुल और बहुत कम खर्च में और बहुत कम बिजली में आपका काम देगा और काफ़ी ठंडी हवा गाइज ये देता है। हम आपको पूरा टेस्ट करके दिखाएंगे, इसकी पूरी टेस्टिंग की कैसे क्या चीज़ इसके अंदर हमने लगाई है। तो चलिए बिना देर करते हुए इसको बनाने की तरफ चलते हैं, बाकी की बातें बाद में करेंगे। तो गाइस, सबसे पहले अपने को एक थर्माकोल का ऐसा पीस लेना पड़ेगा। ये हमने टीवी के बॉक्स में से निकाला है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई प्लास्टिक का कंटेनर ले सकते हो, उसके अंदर थर्माकोल की दीवारें बना सकते हो। हमारे पास ये है तो हम इसको यूज़ करेंगे। चलिए फटाफट से इसके पीसीस को कट कर लेते हैं। ज़्यादा लंबा है, इसको काट के छोटा करना पड़ेगा। तो गाइस, हम जो यहाँ पे फेविकॉल यूज़ कर रहे हैं ये वाटरप्रूफ फेविकॉल है। तो अभी गाइज मैं आपको कनेक्शन बता देता हूँ तीनों सीपीयू फ़ैन के। तीनों सीपीयू फ़ैन के कनेक्शन जो है वो पैरेलल में होने हैं, मतलब पॉजिटिव से पॉजिटिव, नेगेटिव से नेगेटिव। तीनों पंखों का आपको जोड़ देना है और वो कनेक्ट कर देना है आपको अपनी मेन कोड से, तो एक में। अब गाइज ये वाला जो पंखा है ये अंदर हवा देना चाहिए, ये वाला पंखा बाहर हवा देना चाहिए और ये वाला पंखा अंदर हवा देना चाहिए। तो क्या होगा, यहाँ से हवा अंदर आएगी और यहाँ से बाहर निकल जाएगी। तो गाइज यहाँ पे हम जो चार्जर यूज़ करें वो 12 वोल्ट 2 एम्पियर का है।
इसकी टेस्टिंग करने की कितने टेम्परेचर तक जाएगा, तो देखते रहिए। एकदम रियल है, कुछ भी हम इसमें फेक नहीं दिखा रहे हैं। आई होप गाइज ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और कमेंट करना ना भूलना अगले नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स के लिए। तो अभी कुछ इसी टाइप के कूलर से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स आएंगे गाइज। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्टे सेफ, स्टे होम।